मुंबई एयरपोर्ट पर कस्टम ने दुबई से मुंबई एयरपोर्ट पहुंची फ्लाइट से 24 कैरेट करीबन 370 ग्राम सोना बरामद किया। कस्टम विभाग के मुताबिक जब्त किए गए सोने की कीमत 18,90,000 रुपए है। लगभग सोने को स्मगल करने के लिए टुकड़ों में काटकर चॉकलेट और टॉफी के 2 लेयर रेपर में लपेटा गया था। बैग में इसे शर्ट्स के बीच के कार्डबोर्ड में छिपाया गया था ताकि कोई इसे पकड़ ना सके, पर कस्टम विभाग ने चालाकी दिखाते हुए पकड़ लिया।